आम्ही आपल्या उमेदवाराचा प्रचार लाखो लोकांच्या पर्यंत पोहोचवणार उमेदवार तुमचा प्रचार आमचा लोकसभा निवडणुकीत तुमचा उमेदवार निवडून येणारच प्रचार तुमच्या मतदारांच्या पर्यंत पोहोचवणार आम्ही तुम्हाला बोलायचं आहे तर व्यासपीठ देणार आम्ही तुमच्या मतदारसंघातील तुमची विकास कामं घराघरात दाखवणार आम्ही तुम्हाला तुमच्या उमेदवाराला निवडून आणायचं आहे तुम्हाला तुमची मुलाखत प्रतिक्रिया द्यायची आहे तर चला मग आपल्या मराठी यस न्यूज चॅनलला संपर्क करा आणि आपली प्रतिक्रिया मतदारांच्या पर्यंत पोहोचवा तुमची प्रतिक्रिया तुमची मुलाखत मराठी यस न्यूजवर पहा संपर्क क्रमांक आहे नव्याण्णव बावीस शून्य नऊ एक्केचाळीस अठ्ठ्याऐंशी इचलकरंजी येथील पिण्याच्या पाण्याच्या प्रश्नावर काही मंडळी राजकारण करत आहेत मात्र सामान्य जनतेच्या आशा अपेक्षा पूर्ण करण्यासाठीच मला जनतेनं निवडून दिलंय इचलकरंजीच्या नागरिकांसाठी पिण्याचे पाणी योजना आणण्याचं काम माझं आहे भविष्यकाळात इचलकरंजीला पिण्याचं पाणी मी आणलं नाही तर भविष्यकाळात कोणतीही निवडणूक लढवणार नसल्याचा निर्धार खासदार धैर्यशील माने यांनी केला इचलकरंजी येथील थोरात चौकातील प्रचार सभेत ते बोलत होते पुढे खासदार माने यांनी सांगितलं की इचलकरंजीच्या पंचगंगा नदीचा पाणी प्रश्न खूप महत्वाचा असून प्रदूषण मुक्त करण्यासाठी सीईटीपी प्रकल्पासाठी पाचशे बत्तीस कोटी रुपये मंजूर केले असून लवकरच ते काम पूर्ण होऊन पंचगंगा नदी प्रदूषण मुक्त होईल तसेच पिण्याच्या पाण्याची सुळकुड पाणी योजना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी व मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांच्या सहकार्याने मी स्वतः मंजूर करून आणली आहे त्यासाठी एकशे एकसष्ट टेंडरही प्रसिद्ध झालाय लवकरच पाणी योजनेचं काम सुरू होईल प्रचार सभेस उत्तर प्रदेशचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुळे राज्याचे उद्योग मंत्री उदय सामंत पुरवठा मंत्री गुलाबराव घोरपडे सदाभाऊ खोत खासदार धनंजय महाडिक अनिल बोंडे माजी खासदार निवेदिता माने माजी आमदार सुरेश हळवणकर यांच्यासह महायुतीचे पदाधिकारी नेते कार्यकर्ते व नागरिक मोठ्या उपस्थित होते उत्तर प्रदेशचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यांना यावेळी धैर्यशील माने यांनी श्री स्वामी समर्थांची मूर्ती भेट दिली इचलकरंजी प्रतिनिधी मराठी एस न्यूज भगवाधारी भगवाधारी आ आ रहे आज इस मंच पर उपस्थित राम जन्मभूमि से यहां पे अपने आशीर्वाद देने हुए आले वाले आदरणीय योगी जी का मैं इच्चलकर जी नगरी की ओर से इस हाथकरंगले लोकसभा संसदीय क्षेत्र की ओर से तहे दिल से आदरणीय योगी जी का स्वागत करता हूं राम जी की जन्मभूमि से योगी जी इच्चलकरण जी नगरी आए हैं आदरणीय योगी जी योगी जी यह वस्त्र नगरी के पहचानी जाती है यह वस्त्र की भूमि है यह शस्त्र की भूमि है यह शौर्य की भूमि है यह स्वातंत्र वीरों की भूमि है यह बलिदान की भूमि है ये कर्मवीरों की भूमि है यह छत्रपति शिवाजी महाराज के पराक्रम की भूमि है यह बाजी प्रभु के बलिदान की भूमि है यह तारा रानी के संघर्ष की भूमि है यह छत्रपति शाहू महाराज के विकास की भूमि है यह बाबा साहेब अम्बेडकर के विचारों की भूमि है यह अन्य साठे जी के कलम की भूमि है यह किसानों के उत्कर्ष की भूमि है यह श्रमिकों के उद्धार की भूमि है यह जिन दलितों के आधार की भूमि है और मैं ये कहना चाहूंगा आदरणीय योगी जी ये राम जन्म वाल राम जन्म की बधाइया देने वाली और राम जी के प्रस्थापन का इंतजार करने वाली भूमि है जिस दिन अयोध्या में प्रभु राम लल्ला का आगमन हुआ अयोध्या में राम आए थे लेकिन दिवाली यहां बनी थी यह दिवाली मनाने वाला गांव है आदरणीय योगी जी आप हमारे बीच आए हैं और इच्चलकरण जी नगरी आपको देखने के लिए आपको सुनने के लिए आतुर है मैं आपके और इस नगरी के बीच में ज्यादा देर रोड़ा नहीं बनूंगा मैं अपने लोगों से सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि आपका सांसद होने के नाते मैंने अपना कर्तव्य में कहीं चूक नहीं की मैंने अपना कर्तव्य बहुत खूबी से संसदीय क्षेत्र के बारे में मैंने लोकसभा में निभाया है और उसी के बाद यहां आने वाले विकास को चालना देने का काम किया है कई लोग पानी पे राजनीति करने का काम कर रहे हैं मैं उनको ये कहना चाहूंगा की जिस नाम पे आप राजनीति कर रहे हो जरा मीडियावाल्यांना थोडीशी विनंती आहे सा खाली बसा लोकांना दिस नाही कॅमेरे राहू दे थोडस आपण खाली बसा मीडियाच्या बांधवांना विनंती आहे दोन मिनिटं आपण थोडं खाली बसाल लोकांना दिसू देत योगीजींचं भाषण सुरू झाल्यानंतर आपण रेकॉर्ड कर ये, ये जो माहौल बना है वो आपके आने से बना है रामलला का आगमन जब अयोध्या में हुआ था बहुत सालों की प्रतीक्षा इस भारत वर्ष की पूरी हुई और जब उसका शिलान्यास रचा गया तो उसका भाग्य आपको मिला आज जिस दिन आप इस नगरी में आए वो महाराष्ट्र दिन है कामगारों का दिन है प्रभु रामचंद्र की नगरी से गंगा मैया के किनारे से पंचगंगा के किनारे तक का आपा प्रवास ये महाराष्ट्र महाराष्ट्र के लिए एक विकास की क्रांति लाने के लिए आपके विचार सुनने के लिए यहाँ सारे लोगों के लिए एक भविष्य के लिए एक आधार का शिलान्यास रचेगा मैं ये आपसे अनुरोध करना चाहूंगा कि जो इच्छल करंजी नगरी का विकास है मैं लेके जाने का आगे प्रयास कर रहा हूं जिस पानी की योजना का मैं बात कर रहा था मैं उन लोगों से कहना चाहूंगा जिस पानी योजना के बारे में आप हम पे कयास लगा रहे हो कटाक्ष लगा रहे हो उस पानी योजना की मंजूरी अगर किसी ने दी होगी तो वो नरेंद्र मोदी सरकार में एक नाथ जी सर सरकार ने एक सौ इकसठ करोड़ रुपए का निधि इस सरकार ने उसमें लगाया है निधि देने वाले हम लोग हैं और काम करने वाले हम लोग हैं मैं आपको यह अनुरोध करना चाहूंगा यह आपसे विनती करना चाहूंगा पानी में कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए यह मैं आपको विश्वास दिलाना चाहूंगा अगर मैं आप सभी के बीच में से एक साथ आपके लिए यह इतना बड़ा निधि ला सकता हूं इच्चलकर जी की विकास यात्रा में अपना योगदान दे सकता हूं पांच सौ फाइव हंड्रेड एंड थर्टी टू करोड़ रुपीज का निधि मैंने इस नगरी के लिए सीईटीपी प्लांट्स के लिए यहां लाया है और वो सीईटीपी प्लांट होने के बाद उसका फायदा क्या होगा इच्चलकरण जी के वस्त्र नगरी के लिए प्रदूषण युक्त तो पानी उस पंचगंगा नदी में नहीं जाएगा और दूसरा यह फायदा होगा साइजिंग का इंडस्ट्री हो डाइंग की इंडस्ट्री हो उसको यहां बूस्टर मिलेगा और उसके वजह से जो वस्त्र यहां निकलता है उसमें से गारमेंटिंग की तरफ जाने में हमें यहां बहुत बड़ी सुविधा होने वाली है एक सांसद होने के नाते मैं यह सारे प्रयास कर रहा हूं कि मेरे इन बत, लोगों को हर तरीके से उनको प्रबल बनाने का काम करना पड़े और निश्चित रूप से आपके आशीर्वाद से मैं यह करने में बहुत जल्दी ही यशस्वी होऊंगा जो पानी की राजनीति करने वाले हैं उनको मैं ये कहना चाहूंगा पानी लाएगा तो धैर्यशील माने ही लाएगा यह आप ध्यान में लो केंद्र में मोदी जी की सरकार है राज्य में एक नाथ जी शिंदे सरकार है मैं यह कहना चाहूंगा अगर मैं इच्चलकरण जी को पानी नहीं लाया तो मैं कोई भी इसके आगे इलेक्शन नहीं लड़ूंगा पानी पहले भी मंजूरी की है वो धैर्यशील माने ने किया है एक से एकसोष करोड़ रुपए का जो निधि लाया है वो धैर्यशील माने ले लाया है कई लोग इस पर राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन मैं राजनीति उथली राजनीति में नहीं पढ़ूंगा मैं यह कहना चाहूंगा कि जिस चीज के लिए आपने मुझे चुनाव में चुनके दिया था उन सारी अपेक्षाओं को पूरा करने का व्रत मैंने लिया है मैं कोई एक सेगमेंट के लिए काम नहीं करता समाज के हर तबके के लिए मेरा काम बना रहे इसका मैं प्रयास करता हूं आदरणीय योगी जी आप जब सांसद बने मेरा भाग्य है कि तीन पीढ़ियों की संसद हम लोग यहां है मेरी माता जी आपके साथ सांसद हुआ करती थी वो आज यही मंच पर बैठी हुई है और आप और आप इस नगरी में आए हैं मैं यह कहना चाहूंगा बहुत सारे युवा यहां पे हैं जो आपको सुनना चाहते हैं आप में वो करिश्मा देखते हैं और उन्होंने आपके हाथ में जो दी है एक संत के हाथ में तलवार दी है वो तलवार वो तलवार हमारे रक्षण की तलवार है हमारे विचारों के रक्षण की तलवार है इस बहुजन समाज के उद्धार के लिए दी है, जो शिव छत्रपति ने किया था वही स्वराज्य फिर निर्माण करना है फिर मोदी जी का सरकार लाना है इसीलिए इसीलिए इन इन लोगों ने आपके सामने यह प्रयास किया मैं ज्यादा वक्त नहीं लेते हुए मैं ये कहना चाहूंगा जीत उसी की होगी जीत तो उसी की होगी जिसके पास होंगे तपस्वी योगी यूपी में आदित्यनाथ महाराष्ट्र में एकनाथ, दोनों ने पकड़ा है जनता का हाथ चल रहे हैं विकास के साथ ना करो केवल भावनाओं की बात देश की उन्नतियों के लिए समर्पित है दिन रात कितना ही करो तुम प्रहार आएगी तो सिर्फ मोदी सरकार अब की बार अब की बार और धैर्यशील माने ही आपका खासदार मैं इन्हीं शब्दों के साथ आदरणीय योगी जी के आगमन का अवभगत करता हूं मैं जिस भाषा में बात कर रहा हूं मैं मराठी मराठी या मानसान इच्छित हो। योगी जीना समझाव थोड़े हिंदी बोलो अरे आम भावना पर्यत पोचाव्यात आणि आपल्याला जे आम्ही सांगतोय हा शिव छत्रपतींचा महाराष्ट्र आहे हा भगव्याची लाद राखणारा महाराष्ट्र आहे तुम्ही रामलल्ला तिथं स्थापन केलात त्या रामलल्लाच्या खांद्यावरचा धनुष्यबान घेऊन धैर्यशील त्या भगव्याची आशीर्वाद घेऊन दिल्लीच्या वारीला निघालाय याच याच भूमीतनं भगवान श्रीरामांना वंदन करत त्यांच्या खांद्यावरचं धनुष्यबाण इच्चलकरांची नगरी पडू देणार नाही ती भगवी लाट इच्चलकरांची मधनं उसळेल आणि दिल्लीला जाऊन पोहोचेल एवढा विश्वास बाळगून मी आपला मनोगत संपवतो जय हिंद जय महाराष्ट्र